नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कैलाश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सीमा इलेक्ट्रिकल्स। दोस्तों, जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे हाथ में जो है 9 इंची कूलर की मोटर है। इसमें शिकायत ये है फ्रेंड्स कि इसमें बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है। तो फ्रेंड, वीडियो में बने रहें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आइए इसको सबसे पहले चला के देखते हैं इसकी क्या पोजीशन है, इसमें किस तरीके की आवाज़ है। तो ये मैं डायरेक्ट प्लग में लगा दे रहा हूँ फ्रेंड्स। तो देख सकते हो फ्रेंड्स इसमें कितनी तेज़ आवाज़ है। तो ये आवाज़ के कारण जो है मेरे पास आई है। तो चलिए इसे बनाते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स इसे हमें देना होगा खोल। ये 4 नट देख रहे हो, चारों ये हमें खोलने पड़ेंगे। तो मैं इसे खोल देता हूँ फ्रेंड्स। तो मेरा खुल चुका है फ्रेंड्स। अब इसकी जो सिलाई है ये सारी हमें निकाल लेनी होगी, ये आराम से निकल जाएगी। तो ये देख सकते हैं मेरी सिलाई निकल गई। अब इसे सीधा रख के इसका ऊपर वाला जो कवर है वो हटाना पड़ेगा। हल्का हथौड़ी से मार देंगे हम। तो ये देख सकते हो फ्रेंड्स मेरा जो है ये खुल चुका है। इसकी शाफ्ट देख सकते हो फ्रेंड्स जो बहुत ज़्यादा कटी हुई है। तो इसके कारण भी है, और इसका साथ साथ बुश भी कटा होगा। तो बुश को भी हम चेंज करेंगे और इस शाफ्ट को भी चेंज करेंगे। तो आइए चेंज किस तरीके से करते हैं मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो फ्रंट पीछे वाला भी हमें कवर हटाना पड़ेगा। पीछे वाला कवर हटाने के लिए हम एक कंडेंसर जो आप देख रहे हो इसकी और इसका जो पीछे वाला भी कवर जो है हम निकाल लेंगे ठीक उसी तरीके से। तो ये देख सकते हैं मेरा जो है ठोकने से आराम से निकल चुका है। फ्रेंड्स वायर का हमें जो रखना है ध्यान, पीली वाली वायर जो है हमने कैपेसिटर की ली थी और ब्लैक वाली जो हमारी करंट की है। तो ये मेरा देख सकते हो आराम से निकल गया। तो मोटर को हम रख देंगे साइड में। मोटर से हमें अभी कोई काम नहीं है, सिर्फ हमारे कवर में दिक्कत है। कवर में बुश शाफ्ट हम किस तरीके से बदलेंगे ये देखते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने ले लिया है बाँक। मैं बाँक यूज़ करूँगा इसकी रिपीट काटने के लिए और लगाने के लिए यहाँ ठोकूँगा। काटने के लिए फ्रेंड्स ये देख सकते हैं आप, ये जो खांचा है जहाँ से हम कसते हैं वहाँ पर रखें कवर, और जो ये रिपीट है इसके बीचों बीच आनी चाहिए। तो मैं यहाँ पर रख के इसे चोट मारूंगा तो मेरी जो रिपीट आराम से निकल जाएगी। तो ये देख सकते हो फ्रेंड्स मेरी एक रिपीट कितनी आराम से निकल गई। मैं दूसरी निकाल के दिखाता हूँ आपको। ये मेरी रिपीट जो सारी अलग हो चुकी है फ्रेंड्स। ये मेरा सारा सामान अलग हो गया। ठीक इसी प्रकार जो हम दूसरे कवर का भी हम निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स जैसा कि आपने देखा मैंने जो दोनों कवर के रिपीट निकाल दिए हैं। अब बारी है इस सॉफ्ट की निकालने की। ये किस तरीके से निकलेगी, ये भी सेम उसी तरीके से हथौड़ी से निकलेगी। इसके जो है स्पेसर और वार्सल जो है हमें हटा देने हैं। एक बात हमें इसमें ख़ास ध्यान रखनी फ्रेंड्स, ये पीछे वाला हिस्सा जितना निकला हुआ हमें किसी चीज़ से मार्क कर लेना उस पर। ये मैं इसी की तिल्ली पे जो निशान लगा दे रहा हूँ ये कितना था, और हमें इतना ही ठोकना है इस पे। जो दोबारा से इतनी ही हमें शाफ्ट बाहर निकालनी है। तो इसका हमें ख़ास ध्यान रखना फ्रेंड्स। अगर ये ऊपर नीचे होगी तो हमारी स्पीड में फ़र्क पड़ सकता है। तो फ्रेंड्स मैंने बाँक को इसको चौड़ा कर लिया है और मैं इस पर रख के यहाँ से मारूंगा थोड़ी से चोट। तो ये मेरी शाफ्ट जो आराम से निकल जाएगी। तो निकालने के लिए फ्रेंड्स हमें चोट किस तरफ से मारनी है उसका रखना हमें ध्यान। तो देख सकते हैं आप कोई भी रोटर में शाफ्ट चेंज करो तो उसमें एक चीज़ गौर कर लेना कि एक रोटर का जो हिस्सा एक तरफ का जो हल्का सा ऊपर तरफ उठा रहता है और एक तरफ जो हल्का नीचे की तरफ दबा रहता है। जहाँ नीचे की तरफ दबा हुआ है हमें उस तरफ से मारना है। मेरा जो यहाँ से दबा हुआ है तो मैं यहाँ से मारूंगा तो ये आराम से निकलेगा। अगर मैं इस तरफ से मारूंगा तो मुझे निकालने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होने वाली है। तो जिधर दबा हुआ हिस्सा उधर मारना है हमें। तो ये कितनी प्यार से निकल गई। तो फ्रेंड देख सकते हो मैंने जो है नए बुश शाफ्ट ले लिए हैं। पुराने वाले मेरे ये हैं और नए वाले ये हैं, सेम मैचिंग के मैंने लिए। शाफ्ट देख सकते हो आप बिल्कुल बराबर है। ये देख सकते हो आप शाफ्ट हमारी जो बिल्कुल बराबर है। बुश मेरे उसी साइज़ के हैं, नॉर्मल बुश है ये।
तो आइए मैं इन्हें लगा के दिखाता हूँ फ्रेंड्स। लगाने के लिए फ्रेंड्स सबसे पहले जो है हमें इसकी अच्छी तरह कर लेनी है सफाई का हमें ज़रूर ध्यान रखना है। मैंने तो कर ली है, आप करना ना भूलें। तो इस पर रखना पड़ेगा फ्रेंड्स, हमें किसी भी बुश में कोई भी इधर उधर का हिस्सा नहीं होता, किधर से भी हम इसको रख देंगे। और फिर दूसरे नंबर पे आएगा ये रुई वाला नमदा। तो फ्रेंड बुश रखने के बाद और नमदा रखने के बाद हमें डाल लेना है इसके अंदर तेल जो है फ्रेंड्स हमें अच्छी तरीके से डालना है, ताकि ये पूरी जो रुई है, इसको नमदा बोला जाता है, ये अच्छी तरीके से गीली हो जाए। अब रखेंगे फ्रेंड्स ये कटोरी जो मैंने बताई थी आपको, ये हमने रख दी है। और ये स्प्रिंग जो है, पतला वाला हिस्सा जो नीचे रखा है मैंने और मोटा वाला जो हिस्सा ऊपर है, इसमें लगा देंगे फ्रेंड्स ये ऊपर वाला कवर। और इसको हम जो रिपीट जो सिल्वर की यूज़ कर रहा हूँ मैं, तो लगाने का तरीका फ्रेंड्स यही है। और इसको हम जो है इस पर रख करके बाँक पे अच्छी तरीके से लेंगे ठोक। रिपीट हमारी वो चौड़ी हो जानी चाहिए फ्रेंड्स, इस तरीके से। तो फ्रेंड देख सकते हैं मैंने इसके अंदर चारों रिपीट लगा दी है। ये कवर हो चुका है अच्छी तरीके से कंप्लीट। सेम उसी तरह जो हम दूसरे कवर की भी रिपीट लगा। तो फ्रेंड देख सकते हैं मेरे जो दोनों कवर में हम बुश हो चुके हैं। तो इसका जो शाफ्ट है हम किस प्रकार से लगाएंगे, तो मैं शाफ्ट भी लगा के आपको दिखाता हूँ फ्रेंड्स। शाफ्ट लगाने का तरीका मैं, जैसा कि मैंने उभरे वाला हिस्सा बताया था, जैसा कि और एक साइड दबा हुआ, तो दबे हुए वाले की साइड जो हम ये शाफ्ट का बड़ा वाला हिस्सा डालेंगे। ये वाला हमें छोटा नहीं डालना है, अगर छोटा डालेंगे तो हमारी शाफ्ट ठोकने में मुड़ सकती है। तो छोटा वाला हिस्सा मैं अलग करके बड़ा वाला हिस्सा डालूंगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे छोटा है, तो इसको जो ज़मीन पे इस तरीके से हमें लेना है ठोक। तो फ्रेंड्स शाफ्ट ठोकने का जो आप देख रहे हो, ये मैं छोटे वाला हिस्सा जो ज़मीन पे मारूंगा इस तरीके से। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स मेरा जो अच्छी तरीके से गया है ठोक इसके अंदर। तो फ्रेंड्स शाफ्ट को ही मैंने लिया है ठोक इसके अंदर, जैसा कि मैंने आपको बताया था। मैंने जो एक सिलाई पे निशान लगाया है, तो देख सकते हैं ब्लैक वाला निशान फ्रेंड्स मेरा वहीं का वहीं उतना ही है। तो मैंने उतना ही ठोका। अगर ये कम ज़्यादा हो जाता तो मैंने जैसा कि पहले बताया था हमारी स्पीड में फ़र्क पड़ सकता है, तो मैं इसको उतना ही ठोक लिया है मैंने। तो आइए फिटिंग करके दिखाते हैं फ्रेंड। तो फिटिंग करने के लिए फ्रेंड्स सबसे पहले हम पीछे वाला कवर जो है उसके अंदर तार घुसा लेंगे। और ये छेद देख रहे हो आप, ये वाले, इसके मिला करके हमें तार डालना है। तो मैं सबसे पहले इसमें तार डाल लूँगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स मैं इसकी वायर निकाल के इसको बिठा चुका हूँ, जैसा कि मैंने आपको बताया था जो हमारे छेद से छेद मिल जाने चाहिए। तो ये देख सकते हैं मेरा जो अच्छी तरीके से है कंप्लीट। अब इसके अंदर डालेंगे रोटर डालने से पहले फ्रेंड इसमें लगा देंगे वार्श, इसको बोलते हैं स्पेसर। और ये वाला जो है इसको बोलते हैं वार्शल। इसको इसके अंदर डाल के हमें फ्रेंड्स उतना ही हिस्सा खाली रखना है जितने में जो बुश का साइज़ था हमारा। जितना बड़ा हमारा बुश होता है, ये जैसा देख रहे हैं ये पुराना बुश है, तो ये देख सकते हो आप, इतना ही हमें जो बुश के बाहर ना निकले और अंदर ही रहे। तो मैंने ये इतना ही वार्सल डाला है, शायद एक वार्सल मैं और डाल लूँ। तो ये देख सकते हो मेरा जो बिल्कुल अच्छी तरीके से हो गया, मेरा जो बाहर नहीं निकल रहा है। तो आइए इसमें लगाते हैं। इसमें लगाने के लिए फ्रेंड सबसे पहले हमें 1 से 2 बूंद गिरा लेना है इसके ऊपर मोबिल ऑयल, और इसको सीधा जो डाल देना है नीचे वाले उसके अंदर। तो देख सकते हो फ्रेंड्स मेरा जो अच्छी तरीके से घूम रहा है। और फिर ऊपर वाले हिस्से में हम डाल लेंगे स्पेसर। और जो इसके अंदर से वार्सल निकली थी फ्रेंड्स, टोटल वार्सल हम इसके अंदर डाल देंगे। और इस कवर को लगा के फ्रेंड्स देखेंगे हम। तो फ्रेंड्स कवर लगाने के बाद जो हमें शाफ्ट जो है हाथ से बाहर और अंदर करनी है। अगर ज़्यादा प्ले होगी तो हमें वार्सल इसमें और डालने पड़ेंगे। तो ये देख सकते हो मेरी जो बहुत ज़्यादा है, तो लगभग इसमें 5 से 6 वार्सल पड़ेंगे। तो मैं इसके अंदर वार्सल और डाल देता हूँ। फ्रेंड देख सकते हो मैंने 4 वार्सल और डाल दी है। जो मेरी वार्सल जो है काफ़ी मोटी है, आप देख सकते हो वाइट वाली जो
सामने नज़र आ रही है पूरी की पूरी नई है। फिर से हम इसको डाल देंगे इसी के अंदर। और तो फ्रेंड्स बिल्कुल हल्की सी प्ले इसमें एक वार्सल की लगभग छोड़ देनी है जैसे कि मेरी है। अब हम इसमें लगा देंगे दोस्तों चारों। तो फ्रेंड देख सकते हो मैंने जो चारों इसके अंदर पेंच कस लिए हैं। अब पेंच जो हमें कर देना है अच्छी तरीके से टाइट। फ्रेंड्स मैंने इसे दिया है पूरा अच्छी तरीके से कस। और ये मेरा जैसा कि आप देख रहे हो ये मेरा घुमाने से बहुत अच्छी तरीके से फ्री घूम रहा है। अगर आपका फ्री ना घूमे तो आप हल्की हल्की चोट मार करके ऊपर कवर में इसको फ्री कर सकते हो। ये टाइट रहेगा तो फ्री नहीं होगा फ्रेंड। अगर कहीं कहीं फंसेगा तो चोट मारने से ही फ्री हो जाएगा। अगर टाइट रहेगा तो फ्री नहीं होगा। तो हमें जब कहीं कहीं ये फंसे तो चोट का इस्तेमाल करना है। तो आइए मैं इसके कनेक्शन करके दिखाता हूँ फ्रेंड्स। आइए मैं इसे चला के दिखाता हूँ फ्रेंड्स आपको इसको ये किस तरीके से चल रहा है। तो फ्रेंड देख सकते हो ये बिना आवाज़ के बिल्कुल अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है हमारा। आप देख सकते हो इसको पहले कितनी ज़्यादा आवाज़ थी, बिल्कुल कम हो चुकी है। तो फ्रेंड्स अगर आपको इसमें कोई चीज़ समझ में ना आई हो तो मुझे आप कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका जवाब जरूर दूंगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।